अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज हमें सेवरेज की लाइन चेंज करनी है एक मेन होल से दूसरे मेन होल की। आप देख सकते हैं और इसमें हमें 8 इंच की सेवरेज की लाइन डालनी है दोस्तों। इस लाइन की लंबाई दोस्तों तकरीबन 25 फुट लंबाई है और जो इसकी गहराई जो कटाई नीचे तक जाएगी दोस्तों वो तकरीबन 5 फुट है। अब इंशाल्लाह दोस्तों जब ये पूरी कटाई मुकम्मल हो जाएगी तो इंशाल्लाह आपको लाइन डलते हुए दिखाते हैं हम। आप देख सकते हैं कि बड़ी मशीन से कटाई इस वक्त दोस्तों कटाई मुकम्मल होने के बाद इंशाल्लाह फिर लाइन डालेंगे हम इसके अंदर। दोस्तों कटाई मुकम्मल होने के बाद फिर आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह।